देखो ये कचरे में अपन आग लगाएगा और ओड़े पास बैठेगा, जाके तरफ भी धुआं जाएगा, वो दो मुक्का खा के डांस करना पड़ेगा। ये मंजूर? तू तो गया बेटे। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी हो। चल डांस कर पहले, चल डांस। ये कहाँ फंस गया भाई मैं? भाई ये क्या हो रहा है? 2 3 स्टार्ट। कहीं हो न किसी से निगाहें न कर शरारत किसी से मोहब्बत किसी से